हाँ ये पहले कहा हो रहा। हाँ उस्मान भाई फैसल अब इसके लिए चॉइस करो। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, इस वक्त मैं यूडीएफ फॉर्म के ऊपर खड़ा हुआ हूँ और आज मैं आपको इनका जो जानवर इसका ईद का कलेक्शन है वो दिखाऊंगा इस वीडियो में। माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत जानवर नज़र आ रहे हैं इनके फॉर्म पर और चलें इसको कवर करना शुरू करते हैं। ये सामने आपके ऑस्ट्रेलियन बछड़ा खड़ा हुआ है, माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत। ये ऑस्ट्रेलियन के क्रॉस पे लग रहा है बहरहाल। ये बहुत खूबसूरत बछड़ा है। ये चेक करें दोस्त ये कितने दांत वाले जानवर हैं तुम्हारे पास? ये कितने दांत वाले जानवर खड़े हैं? 4 दांत हैं, 6 दांत हैं? जी 6 दांत हैं जी। ये बता रहे हैं कि 6 दांत के जानवर इनके पास इस वक्त इस पट्टी में खड़े हुए हैं। 6 दांत से लेकर 8 दांत तक के जानवर हैं इनके पास। मोस्टली इस तरह की जानवर ये लोग सेल के लिए लाते हैं जो 8 दांत हो चुके होते हैं। ओ माशाल्लाह। अच्छा, मोस्टली ये लोग इस तरह के जानवर सेल के लिए लाते हैं जो 8 दांत और 6 दांत हो चुके होते हैं। 5 साल तक ये लोग तैयार करते हैं जानवरों को, 5 साल 4 साल। माशाल्लाह ये देखें नखरे। इसको चेक करें, माशाल्लाह एक से बढ़कर एक इनका कलेक्शन है। ये चेक करें।
इसको चेक करें आप। ये ब्लैक ब्यूटी इम्पोर्टेड लग रहा है। सामने वाला जो गुजर रहा है ये भी इम्पोर्टेड है। चलो ये 3 नुकरे खड़े हैं लाइन से, ये चेक करें माशाल्लाह। बहुत ही आउट क्लास इनके पास कलेक्शन है इस दफ़ा। ये सिब्बी के देखें, 2 इनके पास सिब्बी के खड़े हैं। ये इसकी हाइट चेक करें, इसके मुकाबले क्या हाइट में जानवर है ये। एक ये सिब्बी का है और दूसरा ये है। माशाल्लाह दोनों ही बहुत हाइट वाले हैं। सबसे ज़्यादा हाइट के अभी यही हैं, 2 नज़र आए मुझे सिब्बी के। इसकी हाइट ही बिल्कुल अलग ही लग रही है सब जानवरों से। माशाल्लाह ये देखें लाल नुकरा। ये बोल रहे हैं अगले साल के। माशाल्लाह अब ब्लैक कलर में। व्यूअर्स आज इतवार का दिन है और छुट्टी की वजह से आज बहुत फैमिलीज़ जो है कैटल फार्म्स का विज़िट कर रही हैं। बहुत सारे अभी बुकिंग्स वगैरह भी कर रहे हैं जानवरों की, अपने मनपसंद जानवरों की।
ये चेक करें जानवर। ये सब इस साल के हैं बेचने के, वो अगले साल के? उसमें से एक भाई बता रहे थे अगले साल के, वो एक ही है बस, बाकी सारे इसी साल के हैं। ठीक है, भाई बता रहे हैं सारे इस साल के हैं, इसमें एक आध जो है वो अगले साल का है, लेकिन बाकी सारे इस साल का ये ईद का कलेक्शन है। ये देखें, अभी फैमिलीज़ वगैरह जानवर निकलवा के चेक कर रही हैं, पसंद कर रही हैं जानवरों को। आज क्योंकि इतवार का दिन है, बहुत ज़्यादा फैमिलीज़ विज़िट कर रही हैं। ये ब्रीड चेक करें आप, आपको यहाँ पे तो नज़र नहीं आएगी, इम्पोर्टेड ब्रीड लग रही है। इस वक्त यूडीएफ फॉर्म पे खड़े हैं और उनके जानवर आपको दिखा रहा हूँ। बहुत ही ज़बरदस्त कलेक्शन है इनका इस साल 2019 में। अब बच्चियों का सेक्शन देखते हैं। ये तो वो सारे बछड़े वगैरह इनके थे इस साल के, बच्चियों का सेक्शन देखते हैं। – 2019 की कलेक्शन है इनकी बच्चियों की, यूडीएफ फॉर्म पर कराची में। जी व्यूअर्स, ये यूडीएफ फॉर्म पर इनकी बच्ची हैं सारी, और माशाल्लाह ये भी बहुत खूबसूरत बच्ची हैं इनकी। सारे बच्चियों को इन्होंने एक अलग ही हिस्से में रखा हुआ है। माशाल्लाह। ये चेक करें नुकरी बछड़ी, इसका कलर चेक करें माशाल्लाह। ये बछिया चेक करें माशाल्लाह, बहुत ही आउट क्लास सफ़ेद नौकरी है।